क्या खोली यार खोले ऊपर वो भाई यहाँ ने भी कुपत कर दी। खून खा लिया यार। ना बनी कयू यूं ना बन रही चाचा। एक काम करो, तुम पैसा न निकालना बैंक में तो नहीं लिया कुआं पर अंदर जा। ला रहे हैं चाचा। कोटी आ गई नहीं फोन में देख ब्याज कितने बन रहा रुपया को। अभी देखो 85 ही तो लाने हैं मैंने कार कब हाँ 50। आजा यहाँ में तो रुपया ही ना है। अब चाचा का आगे को रुपया कहाँ गए बता। यहाँ में तो 0 बैलेंस है। अब चाचा काटे को। चुप रह तू आजा। रुपया उड़ा दिए। अब मैं उड़वाऊंगा चाचा पे। अब कहा होगा गौरव। मैं बताऊंगा कहा होगा। मैं बताऊंगा। भैया यहाँ भैया। तू कहाँ था को भैया रुक तो सही। तो इतना पर गया रुक जा। भैया रुकियो। रुक रुक जा। आ जाओ चाचा भीतर आ जाओ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। खा गए घर खा गए। चाचा पैसा गए तेरा आड़े पैसा गए कहाँ गए? सबरे गए। मैसेज में दबा दिए उनने। फोन में तो गए 50,000 रुपये जो आए। तेरे 50,000 रुपये गए मैसेज में दबा दिए उनने और बातें उड़ के फोन में थे। कौन से रुपया कह रहे हो तुम उससे हम बता कहा बात है। बात यू है सगरे रुपया गए तेरे आ रहे थे भिजवाए आ रहे थे यहाँ पे 50,000 रुपया। उनको चेक तो उनके खाते में आए। हाँ वे तेरे रुपया गए सबरे मैसेज में दबा दिए उनने और उनके फ़ोन में ना मैं अब हाल सुन के आया हूँ वहीं थे। अब पूछ उनने जितनी हिम्मत तू भाई दिन ते ले रहो पढ़ा रहो उनने भाई या तेने अब पता पड़ेगी सबरी है कहाँ वे? वे पर एक गए बैंक में ही जा रहे रास्ता में मिले वो। तू एक काम कर ले का उनने जब ना आएंगे वे बिल्कुल ना आएंगे। अभी भाग गए मेरे पीछे भागे पकड़ने मैं सुन लीजिए। है कितके हैं वे वो बताता कितके हैं वे। 50,000 रुपया गायब कर दिए ऐसे भाई यार बालक ना देखे मैंने काई के पेड़ पर जा रहे रुपया। हमको पागल है कितना कमानो पर रो। अज्जू ओ गौरव कित गए कितने अभी तो 50,000 रुपया में खाएंगे तो ये तो नहीं काम। चाचा ये बैठे रुको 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 अभी रुको रुको अरे रुको चाचा रुको दैन में अभी। अरे कहाँ गए पैसा कहाँ गए रे पैसा। चाचा हमें ना पता खाते में तो अपने आप चले गए भी। सही सही बताओ। सही में हमारी गलती ना है। हमें पूछ ले गौरव है। अरे बता कहाँ गए। अपने आप कटे हुए हमने कच्छ ना करे। अरे चुप लगा रहे हो बताओ रुपया कहाँ गए। दैन में बांस चुप ऐसे तू तू चुप चुप रह तू पूछन दे पहले। तू ऐसे कर तो रहेगा ना तो ये फिर 50 आज तो 50,000 गए कल 1 लाख की। तू चुप ना होगो
दे सकते तुम चुप कर ले, पैसा वापस ना आ रहे। चुप रह तू। गए कहाँ वो सांच सांच बताओ कहाँ गए, मैं तुम तो कच्छ ना कहूँगा। चाचा। अगर वो सांच सांच बता देंगे तो मैं कच्छ ना कहूँगा तुम तो। भाई आतिम गए। चाचा तुम ना माने तू। हमें पता है, वो पता है कि एक बात विश्वास ना करे। चाचा सही में कहीं ना करे हमने, हम तो निकाल नहीं जा रहे। चाचा भी अपने आप खाते में तो चली गई। अपने आप ना गए, रात को फोन चला में मैसेज इन दबा में मैंने देखे रात के। तू चुप रहे एक ना रे। तू इनमें देख क्यों रहे हो फिर? तुम देते लगू इनसे पहले। चाचा में हमारी गलती ना भी अपने आप कट गई। कैसे कट गए अपने आप देखिए वो। ऐसे कैसे कट गए? चाचा ने 10,000 रुपये दिया हमारे हाथ में थे तो क्यों न कट के बाद? वे खाते की बात कर रहे हैं। चाचा देख लियो, नहीं तो अपने आप चले गई। जीरो बैलेंस दिखा रहा हूँ। अपने आप कैसे चलेगी भाई? इनने कर रहे हैं ये मैसेज दबाए हुए इनने। वहाँ पे फोन कर। हमने ना करे सही तुम में चाचा, सांच बताओ, तुमने घर तो ना सही में सही कच्चे में ना करे हमने, 1 रुपया ना निकाले हमें थे। सही बता रहे। सही में सही चाचा। बता रहे। अगर ऐसी बात है तो कोई बात ना, तुम चुप रह जाओ। कोई बात क्यों ना, वाजिन में तो 27,000 रुपया उनके ऊपर इतनी जोर से मारे होते छोटा तो तेने तो वैरान खर्च करे। तो इनने भी वैरानी करे, मैसेज दबाए ने रात के। तो पता हमने वैरान करें। रुक जा, अभी देख रहे हैं। चुप रह तू। उछल के मत बोले, कर लपक के बोले तू। मिला हुआ पे फोन मिला रहे तू 1930 1930 पे। पहले तू इनमें 2-2 छोटा मार रो ना मार रो। हट भाग यहाँ से। चल तुम देते लगू। मिलाओ यार, फोन मिलाओ तुम। ले चाचा मिल गो। हेलो। हाँ जी सर नमस्कार, मैं मुकेश कुमार आपकी क्या हेल्प कर सकता हूँ? मुकेश भैया, हमारे ना यहाँ में तो खाते में तो पैसा कट गए 50,000 रुपया। जी जी, हाँ खाते में तो कट गए भैया, कोई फ्रॉड है वो हमारे संग। मैं ये जानना चाहूँगा कब कब की वारदात है, कब कटे हैं? कब कटे रे? सुबह चाचा। सुबह सुबह कटे भैया, आज ही। अच्छा जी। अच्छा तो आपका नाम जानना चाहूँगा सर। अजय। अजय के खाते में कटे। अज्जू। अकाउंट ऑनर का नाम अजय है? हाँ अजय। जी जी थैंक यू। और मैं ये जानना चाहूँगा कि कोई लिंक या मैसेज पे आपने कोई रिप्लाई किया हो? नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं किया। ठीक है सर, तो अपने अकाउंट की डिटेल जरा हम आपको एक मैसेज करेंगे, उसमें आप अपने अकाउंट की डिटेल मेंशन कर देना और हम आपको जल्द से जल्द बताते हैं। भेज दो भैया, बाबूजी भेज दो। जी बिल्कुल बिल्कुल, जो है कॉल करने के लिए धन्यवाद, बिल्कुल मदद की जाएगी। जी बाबूजी भेज दो जी। जी थैंक यू। अब आप मैसेज करेगा कोई, वहाँ पे अपने अकाउंट नंबर न भेजो। पासबुक लेकर जा तू अपनी। जाओ। चाचा ये तो सही है। आ जाए सौ रुपया, और हम ते ना आए त्यारो कोई दोस्त भी हो और कोई रिश्तेदार हो, कोई और भी भैया हो, गांव को बस्ती को कोई भी हो, अगर वाकई भी कोई पैसा कटे हों ऐसे, तो 1930 1930 पे फ़ोन करो, रुपया उल्टे आ जाओ। 50,000 रुपया पे ये करे मैं 1 लाख रुपया, 2 रुपया कटे हो, कहीं के 10 रुपया कटे हो, चाहे 2 लाख कटे हो, चाहे कितने रुपये कटे हो, ठीक है। 1930 पे फ़ोन करो, तुम्हारी जो वे रहे खाते नंबर और वे मिलने चाहिए, मैच होने चाहिए, जहाँ से कटे, जहाँ में तो कटे, ठीक है। चाचा मैसेज आगो मैं भरवा कहूँ अज्जू पे। हाँ, अज्जू अगर काई भी भैया के कटे हो, इनते ना है हमारे जैसे कट गए, ऐसे कई और भैया के भी कटे हों, तो 1930 पे मैसेज करो, आपके रुपये वापस आएंगे।